गाइस वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग नंबर 25। जैसे कि आपको पता है हम के गोरखपुर में न्यू ट्रेन का इनॉग्रेशन हुआ है जिसका नाम है वंदे भारत। उसको इनॉग्रेशन करने के लिए हम लोग के पीएम मोदी और सीएम योगी आदित्यनाथ आए हैं और वो ट्रेन का नाम है वंदे भारत जो अभी यहाँ से गुजरने वाली है। और गाइस आप लोग को यहाँ का अपना खराब है, लेकिन जो जनता एकदम एक्साइटमेंट हो रही है उस ट्रेन को देखने के लिए मैं भी हो रहा हूँ। तो गाइस आप लोग वीडियो की लास्ट टाइम तक जरूर बने रहिएगा। बारिश होने स्टार्ट होने लगी तो गाइस बारिश रुक चुकी है और फिर से यहाँ जनता तैयार हो चुकी है। वंदे भारत का इंतजार कर रही है, एक्साइटमेंट हो रही है। ये बंद करो। तो गाइस यहाँ बारिश रुक चुकी है और वापस जनता एक्साइटेड हो रही है वो ट्रेन को देखने के लिए। हम लोग आपको दिखाएंगे लाइव वंदे भारत, तो लाइक कर दीजिए। तो गाइस यहाँ लोग बोल रहे हैं वंदे भारत आने वाली है और आप लोग को दिखाने वाले वंदे भारत ट्रेन। आप लोग लास्ट तक लाइव बने रहिएगा मेरे साथ। वंदे भारत बस आने वाली है, लाइक भी कर दीजिए। वंदे भारत आने वाली है, आप लोग को लाइव देंगे, यहाँ पर दिखाएंगे लाइव। तो आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा वीडियो के, लाइक कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। आप लोग को दिखाते हैं, अब चलिए दिखाइए, बहुत एक्साइटेड हूँ। मैं बहुत ज्यादा हूँ एक्साइटेड भाई देखने के लिए कि ऐसी बनी है ट्रेन। आप लोग लाइव दिखाते हैं वंदे भारत जा चुकी है। तो आज मिलते हैं अगली व्लॉग में, बाय बाय। अगर आप लोग को व्लॉग अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा।